हेलो दोस्तों, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों HP 1005 प्रिंटर है, जिसमें ऑन कर रही है, आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों देखिए किस प्रकार से आवाज़ आ रही है। आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों इस प्रकार से इसमें आवाज़ आ रही है और रेडी हो गया। अब इसमें जैसे डेमो प्रिंट निकालेंगे अपन, तो उसमें फिर भी वही आवाज़ आएगी। इसमें डेमो निकाल दें। ठीक करेंगे। देखिए वीडियो पूरा लोड ट्रे पेपर प्रेस ओके, तो ये मैसेज दे रहा है। इसको खोलेंगे, साइड वाले दोनों कवर को खोल देंगे, स्क्रू खोल देंगे इसकी। तो साइड वाला कवर खोल देंगे, कार्ड लग रहा है। साइड वाला कवर खुल गया और दूसरी साइड वाला इसको भी इस तरह से खोल देंगे। और पीछे जो लोहे का प्लेट लगी हुई है, तो उसको भी खोलेंगे और ऊपर जाली को भी खोल देंगे, इस वाले कवर को भी। तो दोस्तों ये पीछे जो पिकअप असेंबली, तो इसको ऑन करके देखते हैं। गियर, ये वाला गियर नहीं घूम रहा, पेपर पिकअप करता है। तो इसको खोल के देखेंगे अपन। पूरी ट्रे खोलनी पड़ेगी, पिकअप असेंबली। तो इसको पूरी को खोलेंगे, तो स्क्रू खोल देंगे, सारे स्क्रू इसके। तो इस पे स्क्रू लग रही है, इसको सारे को खोल देंगे, सभी स्क्रू को खोल देंगे। ये स्क्रू खुल गए और इस पे सेंसर लग रहा है, इसको सेंसर को इस प्रकार से खोलेंगे। इस सेंसर को खोल देंगे और अर्थिंग है इसका, तो अर्थिंग को खोलेंगे। तो इसको इस प्रकार से बाहर निकालेंगे और इस पे मैग्नेट लगी हुई है, तो इसको भी खोलेंगे यहाँ से वायर को। फिर ये पूरी पिकअप असेंबली ये बाहर आ जाएगी, बाहर आ गई। दोस्तों इसमें कुछ गिरा हुआ निकला इसमें अंदर, तो लोहे के ऐसे प्लास्टिक की गुट्टी निकली इसमें, तो इसमें फंसी हुई थी अंदर ये, तो ये ट्रे नीचे नहीं हो रही थी। तो इस प्रकार से इसमें ये दिक्कत आ रही थी। तो दोस्तों इसमें ये पार्ट मिला इसके अंदर अपने। इस प्रिंटर में ये खराबी कुछ भी नहीं थी, इसके अंदर एक चला गया, तो इसके कारण ये आवाज़ करने लग गया। दोस्तों इसकी साफ़ सफाई कर लेंगे और वापस फिर इसको पैक करेंगे। पूरी साफ़ सफाई कर ली और इसको वापस सेट करेंगे, तो इस प्रकार से ये सेट होगी। तो इसको इस प्रकार से यहाँ लॉक इसका एक, तो लॉक को बिठा के और फिर इसको ट्रे को दबा के सेट करके बिठा देंगे। तो ये लॉक अंदर जाने चाहिए इसके अंदर, और फिर ये फिक्स कर लेंगे यहाँ से और आगे की तरफ से ट्रे को पुश करेंगे। तो ये पीछे वाली ट्रे जो पेपर असेंबली है पूरी, तो ये सेट हो जाएगी। फिर इसके जो स्क्रू खोले थे, स्क्रू को वापस कस देंगे।
स्क्रू कस देंगे इसके वापस। तो इसके स्क्रू कस दिए इसके। और फिर इसको जो सेंसर खोला था इसको इस प्रकार से सेट करेंगे। यहाँ लॉक है तो लॉक में बिठा के इस तरह से प्रेस कर देंगे तो ये सेट हो जाएगा। और फिर अर्थिंग वायर इसका, तो इसको भी यहाँ अर्थिंग वायर में लगा देंगे। और ये मैग्नेट है इसकी, तो इसको इसमें लगा देंगे वापस कार्ड में, लॉजिक कार्ड में वायर को। तो दोस्तों अपन इसको अब पावर केबल लगा के चेक करेंगे। तो ये पावर केबल लगा दी, तो इसको ऑन करते हैं तो ये प्रिंटर घूमने लग गया, कोई भी आवाज़ नहीं आ रही। पहले गियर भी नहीं घूम रहा था, तो इसमें लोहे प्लास्टिक की गुट्टी फंसी हुई थी अंदर, तो उसके कारण ये जाम हो रहा था। दोस्त हमारा प्रिंटर रेडी हो गया, तो इसमें जेरोक्स भी निकाल के चेक करते हैं। तो इसमें एक बार ही जेरोक्स निकालेंगे। ये पेपर लगा दिया और इसमें कार्ट्रिज लगाएंगे, कार्ट्रिज नहीं लग रही, ये कार्ट्रिज लगा दी इसमें। और फिर इसमें डेमो निकालेंगे। डेमो निकालते इसमें। तो पेपर ले लिया और प्रिंट भी आ गई इस पर। देखो दोस्तों इस प्रकार की प्रिंट आ गई इसमें, पहले वो आवाज़ आ रही थी। तो दोस्तों इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। इसमें इसके अंदर ये पस रहा था तो इसके कारण वो आवाज़ आ रही थी। तो दोस्तों हमारा प्रिंटर रेडी हो गया।